तो तुम भी नेक्सो FF की तरह वीडियो इंटरेस्टिंग बना सकते हो साउंड इफेक्ट और मीम्स को यूज करके। खाओ माँ कसम। तुम्हें साउंड इफेक्ट के साथ साथ मीम्स भी मिलेगा और भी मैं बहुत कुछ सिखाऊंगा। तुम नेक्सो FF की तरह कैसे वीडियो एडिट कर सकते हो मैं बताऊंगा तुम्हें, और तुम अपने मैच पे कैसे नूब या फिर बॉट प्लेयर को ला सकते हो। तो ये सभी के सभी मैं इसी वीडियो में सिखा दूंगा, तुम ये कैसे कर पाओगे। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहो क्योंकि तुम्हें इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं फिर। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ तुम अपने गेम पे नूब या फिर बॉट प्लेयर को कैसे लगा सकते हो। तुम्हें मैप के अंदर आ जाना है और बैटल रॉयल पे आ जाना है और वहाँ पे बरमूडा सेलेक्ट करके तुम्हें मैच को स्टार्ट कर देना है। वहाँ तुम्हें बहुत बॉट या फिर नूब प्लेयर को देखने को मिल जाएगा। तो एडिटिंग के मामले में मैं थोड़ा सा तुम लोगों को बता देता हूँ, तुम अपनी क्लिप या फिर वीडियो को कैसे एडिट कर पाओगे। तो सबसे पहले तुम्हारा वीडियो को ध्यान से एक बार देख लेना है। फिर उसके बाद क्या करना, जब तुम्हें कोई एनिमी दिखे वहाँ पर तुम कोई साउंड इफेक्ट भी लगा सकते हो या फिर मीम्स भी लगा सकते हो, या फिर तुम एनिमी को हेडशॉट मारना चाहते थे लेकिन बॉडी शॉट लग गया, वहाँ पर भी तुम मीम्स यूज कर सकते हो या फिर साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हो। तुम एनिमी को मारना चाहते थे लेकिन एनिमी तुमको मार के चला गया, वहाँ पर भी तुम मीम्स या फिर साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हो। अब रही बात साउंड इफेक्ट और मीम्स की, चलो तुम लोगों को एक बार दिखा देता हूँ, मतलब मैं तुम्हें क्या क्या देने वाला हूँ। सभी मीम्स और साउंड इफेक्ट एक एक करके आएगा। मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है। ये कैसे हो गया? बहुत चंगा ना मैं। नहीं नहीं, अभी और सुनिए। हैकर या जमाआ। कौन है तू? और भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट और मीम्स तुम लोगों को देखने को मिलेगा इस लिंक पे। चलो मैं बता देता हूँ ये लिंक तुम लोगों को कहाँ से मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ तुमको गूगल ड्राइव के लिंक मिल जाएगा और तुम ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट और मीम्स डाउनलोड कर सकते हो। आशा करता हूँ तुम्हारे लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो रहा है। तो मैं मिलता हूँ और एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।